जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों कैसे हैं आप सब खैरियत से हैं जी आपका चैनल अंकल मुन्ना आज लेके आ हाजिर हुए हैं आपके पास एक नई रेसिपी जिसमें हम बनाएंगे भिंडियाँ उसके लिए कुछ हमें तीन अदर टमाटर चाहिए और तीन अदर दरमिया साइज के प्याज वो हमने काट लिए हैं उसके अलावा हमें चाहिए एक टी स्पून नमक एक टी स्पून मिर्चें हाफ टी स्पून हल्दी और एक टी स्पून सूखा धनिया जिसा हुआ तो वो हमने तैयार कर लिया सीन से पहले से भिंडी भी काट लिया और हमें थोड़ी सी चाहिए दो तीन चुटकी अजवाइन और एक नमक चम्मच नमक का टीस्पून अलग से इसे हम पहले भिंडिया फ्राई करेंगे ये भिंडिया हमने काट ली हैं एक एक इंच की तकरीबन क्यूब्स के बना ली है हमने इनको पहले हमने धो लिया धो के इनको अच्छी तरह खुशक की है खुशक करने के बाद भिंडियों को हमने काट लिया और ये सब चीजें हमने तैयार कर ली हैं और अब हम चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ ये आपके लिए मैं स्पेशली ऐसी रेसिपीज लेके आता हूँ जो बहुत सिंपल होती हैं जो आप घर में बड़े आसानी से बना सकते हैं तो हमने तकरीबन डेढ़ डोंगी जो है इसमें हमने ऑयल ले लिया है और इसको देश की हमने रख के नीचे चूड़ा जला दिया है अभी हम पहले इसमें डालेंगे सबसे पहले जो आपको मैंने दिखाई थी अजवैन और नमक जो एक टी है उससे हम पहले इसमें डालेंगे और उसके साथ हम भिंडियों को फ्राई करेंगे जी ये हम डालने लगे हैं नमक और अजवाइन डाल लिए इसको हल्का सा मिक्स कर लें आप बस ताकि ये पूरी तरह से ऑयल में मिक्स हो जाए और इसमें इसी ऑयल में अब हम अपनी भिंडियों को जो है फ्राई करेंगे ये देखें बड़ी हमने क्यूब्स की शक्ल में बनाई है तकरीब एक इंच का पीस बनाया हुआ भिंडी का आधा किलो भिंडी है ये इसको हम पहले अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे ताकि सारी ऑयल लग जाए इसको ये देखें चम्मच आपने जरा इसका एहतियात से चलाना है ये, क्योंकि नरम होती है भिंडी तो ये टूटने का खतरा होता है वैसे आमतौर पे इसको नॉन स्टिक में बनाते हैं और लकड़ी के चम्मच के साथ इसको करते हैं अभी मैं जल्दी में था तो मैंने कहा चले आप इसी के साथ बना लेते हैं जो चीज़ सामने अवेलेबल है तो ये देखें ये भिंडी जब डार्क ब्राउन कलर हो जाएगा इसका तो इसका मतलब है कि आपकी भिंडी जो है ना तकरीबन फ्राई हो गई है तो जब इसका कलर इस तरह से डार्क ब्राउन हो जाए सारी भिंडियों का तो आपने इसको बड़ी एहतियात से साइड पे कर लेना है इसको चूल्हे को और इस तरह से आपने सारा ऑयल इसका निकाल के साइड पर जो भिंडियाँ हैं आपने एक किसी प्लेट में निकाल लेनी है ऑयल से इसमें से आपने अच्छी तरह निकाल लेना है इसको ऑयल इसका जी ये देखें इस तरह से आपने बड़ी एहतियात से भिंडियों को निकालना है ऑयल उसी देश के में रहेगा हमारे ये देखें ये एक रह गई है इसको भी निकाल लेते हैं जी हाँ ये एक रह गई थी इसको भी हमने निकाल लिया ठीक है अब हम इस ऑयल में जो हमने तीन अदद प्याज दरमिया दर्जे के काटे थे उनको हमने लंबे लंबे रुख में काट लिया था हाफ करके उसमें से लंबे स्लाइस करके निकाल लिए थे बारीक करके अब हम इनको थोड़ा सा मिक्स करेंगे और हमने इनका हल्का सा रंग लेना है ज़रा सा बस हल्का सा साइडों पर इसका रंग आना चाहिए जो तो फ्राई हो जाए ये देखें यह हल्का सा रंग आ गया इनका ब्राउन ज़्यादा डार्क नहीं करना इसको सुरख नहीं करना हमने बस तो हल्का सा इनको कलर इनका चेंज होने लग जाए तो इसमें हम ऐड कर देंगे टमाटर ये भी तीन अदर टमाटर लिए थे हमने जो तक हमने काट लिए तीन अदर टमाटर उनको हल्का सा हमने मिक्स कर देना ताकि एक जैसे इवन हो जाए ये यानी कि टमाटर और प्याज अच्छी तरह से मिक्स हो जाए और इसको फिर हम ढक्कन से ढांप देंगे थोड़ी देर के लिए तकरीबन आप पाँच एक मिनट के लिए इनको ढक्कन से ढाम दें ताकि ये अच्छी तरह से नरम हो जाए ये ढीले से हो जाएंगे इनकी शक्ल ज़रा अभी मैं आपको दिखाता हूँ ये अभी हम इसको ढाँप देते हैं उससे पहले हम इसमें मसाला भी डाल लेंगे सारा मसाला हमने इसमें मिक्स कर लिया जो हमने रखा हुआ था तो ओके okay. अब हम इसको ढांप देते हैं ताकि ये जो है अच्छी तरह से नरम हो जाए ये देखें आप कुछ इस तरह कील की इनकी शक्ल हो गई है ये प्याज और जो टमाटर है बिल्कुल ढीले से हो गए ये देखें इसका मतलब है कि अब ये हमारी हंडिया जो है काफ़ी हद तक तैयार हो गई है इसमें हम पहले डाल लेंगे ये मिर्चें कोई आठ दस मिर्चें और साथ ही जो फ्राई की हुई भिंडी थी हम उसमें मिक्स कर लेंगे हम इसको एक दफा मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से एहतियात से अपने चम्मच चलाना है इसका ताकि भिंडियाँ टूट ना जाएं और ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाए आपस में मिर्चें भी और प्याज भी किनारों से अच्छी तरह से उतार लीजिएगा कहीं के किनारों पे प्याज लगा ना रह जाए क्योंकि भिंडी जो है ये पानी खुद छोड़ती है अपना इसमें पानी होता है तो इसको हम ढांप देते हैं तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए और आग हम बिल्कुल छो, छोटी कर देंगे कि जैसे ये दम दम वाली जो आग होती है उस पर रख देंगे 10 से 15 मिनट तक के लिए ढांप के इसको रख देंगे हम और फिर ये देखें कुछ ये इस तरह का हो जाएगा थोड़ा सा इसमें पानी होगा तो आप इसका पानी खुशक कर लें ये देखें ये पानी इसका खुशक हो रहा है थोड़ा सा पानी था ये खुशक हो रहा है और इसकी निशानी ये होती है कि अगर जब ये भिंडी तैयार हो जाएगी तो ये ऑयल छोड़ना शुरू कर देगी जो हमने ऑयल डाला हुआ था अभी आपको नजर नहीं आ रहा ये देखें ये इस तरह की शक्ल होगी इसकी ये बिल्कुल तैयार है अब देखिए ये हमारी भिंडी होगी जी तैयार और इसकी निशानी ये देखें कि अभी आग थोड़ी सी तेज थी क्योंकि पानी मैंने खुशक करना था मैं आग हल्की कर लेता हूँ और इसकी निशानी मैं आपको बताऊंगा कि दिखाता हूँ अभी कि ये भिंडी जो है वो अपना ऑयल छोड़ना शुरू कर देगी ये देखें ये ऑयल नज़र आ रहा है ये देखिए ये साइडों पर इसका ऑयल निकलना शुरू हो गया इट्स मीन कि हमारी भिंडी हो गई है रेडी तो अब हम इस पर खाने के लिए तैयारी करते हैं प्लेट में डाल के साथ इसके ऊपर लगा डालें आप लीमू और बहुत मज़ा देगी ये तो ये आगे भिंडी आपकी साथ में नींबू डाल लिया साथ में कुछ शीरे हमने काट कर डाल लिए और रोटी भी तैयार है तो बिस्मिल्लाह करते हैं इसको चख के देखते हैं तो मैं तो चला हूँ खाने और आप लोग अपना मोबाइल छोड़ें और आप भी किचन में ट्राई करें जाके भिंडी पकाने की कोशिश करें बड़ी आसान सी रेसिपी है टेक केयर उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा अल्लाह हाफिज़ टेक केयर बाय बाय